तो आप आता जा रहा है 9 बजे से स्टार्ट जी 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 ये 5 3 जगह ऑक्सीजन जनरेशन डायरेक्ट है और ये सपोर्टिव में है कि अगर लाइट चली जाए बैकअप और वो बंद हो जाए तो इससे भी ऑक्सीजन करेंगे सप्लाई तो सिर्फ ढलेंगे नहीं इसको आपको बात नहीं करना ये सपोर्टिव ये सर इनके बाद में जो खोल देते हैं वो बंद हो जाता है ये यहाँ से एक एक सिलेंडर जाता है उसको चेंज करते जाते हैं ऐसा एक और मैनीफोल्ड वहाँ भी लगा हाँ चार मैनीफोल्ड ये तो आपका सबसे पुराना है कितना सकते हैं कितने सिलेंडर है आपकी 48 बड़े वाले डिस्ट्रीब्यूट है सर 48 सिलेंडर है सर बड़े वाले 40 वाले छोटे वाले बी टाइप ये डी टाइप सिलेंडर